साथियों नमस्कार, मैं कवि सीएल दीवाना फिर आपका यूट्यूब में फिर से स्वागत वंदन अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों, इसी कड़ी में एक कविता सुनते हैं। कभी ये जंगल मेरा था और कभी मैं जंगल का बादशाह था, लेकिन समय गुजरता गया, दिन ढलता गया, रात ढलती गई और अब जंगल न रहा, बस्तियां बन गई, बस्तियों के साथ शहर बन गए, शहर के साथ महानगर बन गए। तो दोस्तों, ऐसे ही एक कविता हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं, जो वाकई कभी जंगल के राजा वो थे, लेकिन आज वो ही जंगल आज कस्बा हो गया, शहर हो गया और महानगर बन गया। आज जो जंगल का राजा था वो दर दर भटक रहा है। कभी आश्रय पाने के लिए झोपड़ी में रहता है, तो कभी आश्रय पाने के लिए जंगल के घने जंगल की बीचों बीच डरता हुआ गुजर बसर करता है। आज वही जंगल का राजा दर दर भटक रहा है और कभी कभी कस्बों में आ जाता है, तो वहाँ के ग्रामीण अंचल खदेड़ खदेड़ के मारते हैं और कभी मौका मिलता है तो अधमरा करके छोड़ देते हैं। तो दोस्तों, एक ऐसे राजा की कहानी मैं कविता के माध्यम से बयान कर रहा हूँ, जो कभी वो जंगल का राजा था, आज दर दर भटक रहा है। आश्रय के लिए, दाना पानी के लिए भूखों मरने की कगार पे पहुँच चुका है। अक्सर भूखों रह के सोना भी पड़ता है कभी कभी, और कभी कभी खाना मिल जाता है बड़े नसीब से, तो लोग उसको खाकर आराम से चैन की नींद नहीं सो पाते हैं। शिकारियों का जाल हमेशा फैला रहता है, नींद भी नहीं आती है, हमेशा हेडक रहता है कोई शिकारी शिकार न कर ले मेरा। इसी बात को लेकर जंगल के राजा दर दर भटक रहे हैं, अपने बच्चों के साथ, अपनी बीवियों के साथ लोग बाग घूम रहे हैं जंगल जंगल, और कहीं से खौफ ठिकाना नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों, आइए ऐसी कविता प्रस्तुत करते हैं जो वाकई जंगल के राजा पे आधारित है। जंगल का राजा आज दर दर का भिखारी बन गया है, दर दर भटक रहा है, पिंजड़ों में कैद होके रह गया है, अपनी दहाड़, अपनी स्वतंत्रता खो चुका है। क्योंकि वो समय था, आज ये समय है, इसीलिए उनको पिंजरों में रखा जा रहा है। अब वो पिंजरों में रह के अपनी शान बखार रहे हैं, लेकिन स्वतंत्रता महसूस नहीं कर रहे हैं। खाने को तो मिलता है, मनोरंजन करने के लिए मिलता है, वन में प्राणियों का भी दर्शन होता रहता है, मगर स्वतंत्रता नहीं है, क्योंकि वो पिंजरे में कैद है। तो दोस्तों, आइए सुनते हैं एक ऐसी कविता जो हमने ऐसी कहानी पर आधारित कविता लिखी है, जो वाकई बड़ी जतन से लिखी है। कभी कभी तो हम सोच लेते हैं कि हे प्रभु, ये इतिहास भी एक गवाह हो गया है कि कभी वो जंगल के राजा थे, आज दर दर भटक रहे हैं आश्रय के लिए, भोजन पानी के लिए, और स्वतंत्रता नहीं है। हमेशा हेडक रहता है कोई शिकारी शिकार न कर ले जाए। तो दोस्तों, आइए, कविता का शीर्षक है फिर भी जंगल में बंधे रहते हैं। कभी अपनी भी सल्तनत थी, कभी अपनी भी सल्तनत थी, हम खुद रियासत के मालिक थे। कभी अपनी भी सल्तनत थी, हम खुद रियासत के मालिक थे। आज दूसरे की रियासत में भागे भागे फिर रहे हैं, आज दूसरे की रियासत में भागे भागे फिर रहे हैं। कभी यहाँ बसेरा रहता है, कभी यहाँ बसेरा करते हैं, कभी वहाँ बसेरा करते हैं। कभी हम इस कोने में रहते हैं, कभी उस कोनों में रहते हैं। आज स्वतंत्र भारत है, फिर भी जंगल में हम बंधे रहते हैं। आज स्वतंत्र भारत है, फिर भी हम जंगल में बंधे रहते हैं। हम जंगल के राजा थे, फिर भी यहाँ बंधक रहते हैं। हम कभी जंगल के राजा थे, फिर भी यहाँ बंधक रहते हैं। मेरा पानी मेरा दाना है, फिर भी हम बंध के रहते हैं। मेरा दाना मेरा पानी है, फिर भी हम बंध के रहते हैं।
अब पहाड़ जंगल हमारा न रहा, अब पहाड़ जंगल हमारा न रहा, हम मुफलिस हो गए हैं, हम मुफलिस हो गए हैं, हम मुफलिस हो गए हैं। अब लोग हमसे प्यार नहीं करते हैं, अब हमसे लोग नफ़रत करते हैं, क्योंकि हम जंगल में रहते हैं। अब लोग हमसे प्यार नहीं करते हैं, अब लोग हमसे नफ़रत करते हैं, क्योंकि हम जंगल में रहते हैं। शहरों में पिंजरे में कैद रहते हैं, शहरों में पिंजरों में कैद रहते हैं। हमारा जंगल उजाड़ दिया, हमारे पानी में बिजली लगा दिया, हमारा जंगल उजाड़ दिया, हमारे पानी में बिजली लगा दिया। अब हम जाएं तो जाएं कहाँ, हम अब जाएं तो जाएं कहाँ। कहता है कवि सियल दीवाना, कहता है कवि सियल दीवाना, कभी ये जंगल के राजा थे, आज अपने चिड़ियाघर में कैद हैं। कभी ये जंगल के राजा थे, आज अपने चिड़ियाघर में कैद हैं, आज चिड़ियाघर में कैद हैं, आज चिड़ियाघर में कैद हैं, आज चिड़ियाघर में कैद हैं। आइए दोस्तों सुनते हैं एक और कविता जो आज के ठंड के परिवेश में आधारित है, जो आज गुलाबी ठंड से और भी गुलाबी ठंड हो गई है। दिन को ठिठुरन, रात को ठिठुरन, दोपहर में ठिठुरन चल रही है। तो आज हम ऐसे ही ठंडी के बारे में एक कविता लिखे हैं जो आपके सामने प्रस्तुत है। तो आइए दोस्तों सुनते हैं वो कविता जो हमने ठंड के मौसम में लिखा है। तो आइए सुनते हैं वो कविता जो हमने लगन के साथ इस ठंड भरे वातावरण में हमने लिखा है। आजकल पानी भी ठंडा रहता है, फ्रिज की कोई ज़रूरत नहीं है। पानी फ्रिज की तरह बाल्टी में, टंकी में और ड्रमों में भी ठंडा पानी रहता है, उसे ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आजकल फ्रीजर का काम बंद हो चुका है। तो दोस्तों आइए सुनते हैं वो कविता जो हमने ठंड पे मौसम पे आधारित है। फिजाओं में गलन क्या बढ़ी, जल उठे हैं शहर गांव में अलाव। फिजाओं में गलन क्या बढ़ी, जल उठे हैं शहर गांव में अलाव। बढ़ रहा है सर्दी, बढ़ रही है सर्द हवाओं की रफ्तार। फिजाओं में गलन क्या बढ़ी, जल उठे हैं शहर गांव में अलाव। बढ़ रही है सर्द हवाओं की रफ्तार। सुबह शाम रातों में होती है ठंड, सुबह शाम रातों में होती है ठंड। कभी कभी दोपहर में गलन लगती है, कभी कभी दोपहर में गलन लगती है, क्योंकि मौसम खुशनुमा हो गया है, क्योंकि मौसम खुशनुमा हो गया है, क्योंकि मौसम खुशनुमा हो गया है। अब धीरे धीरे गलन बढ़ रही है, अब धीरे धीरे गलन बढ़ रही है। पशु पक्षी भी ठंड से कांपते हैं, पशु पक्षी भी ठंड से कांपते हैं, क्योंकि मौसम खुशनुमा हो गया है। अब धीरे धीरे गलन बढ़ रही है, क्योंकि मौसम खुशनुमा हो गया है। अब धीरे धीरे गलन बढ़ रही है। पशु पक्षी भी ठंड से कांपते हैं, पशु पक्षी भी ठंड से कांपते हैं। यारो शीत लहर चल रही है, यारो शीत लहर चल रही है शहर गांव की गलियों में। यारो शीत लहर चल रही है गांव शहर की गलियों में। आजकल फिजाओं में गलन के साथ ठंड बयार बह रही है, आजकल फिजाओं में गलन के साथ में ठंड बयार बह रही है। सुबह कुनकुनी धूप भी बड़ी प्यारी प्यारी न्यारी सी लगती है, सुबह कुनकुनी धूप भी बड़ी प्यारी प्यारी न्यारी सी लगती है, बड़ी प्यारी न्यारी सी लगती है। रात में अलाव भी प्यारा लगता है, रात में अलाव भी बड़ा प्यारा लगता है, कहता है कवि सियल दीवाना। रात में अलाव भी बड़ा प्यारा लगता है, कहता है कवि सियल दीवाना। फिजाओं में गलन क्या बढ़ी, जल उठे हैं शहर गांव में अलाव। कहता है कवि सियल दीवाना। फिजाओं में गलन क्या बढ़ी, जल उठे हैं शहर गांव में अलाव। जल उठे हैं शहर गांव में अलाव, जल उठे हैं शहर गांव में अलाव। साथियों ये कविताएं आपको कैसी लगी, शेयर लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट डील्स कर दोस्तों, उठाइए कलम लिखिए, कमेंट करिए, सवाल पाइए जवाब। अगली कड़ी में फिर मिलते हैं जनाब। क्या है ख्याल, क्या है ख्याल, क्या है ख्याल।